दोस्तों आखिर हवाई जहाज में टेक ऑफ और लैंडिंग के समय लाइट क्यों बंद की जाती है? क्या इसके पीछे कोई खास वजह है या फिर नहीं? तो आइए जानते हैं। गाइस, एरोप्लेन में सफर करने वाले पैसेंजर के लिए कुछ इमरजेंसी लाइटें होती है जो पैसेंजर की सीट के ऊपर लगी होती है, जिनका कलर रेड और येलो होता है, जो एरोप्लेन की हर मूवमेंट का सिग्नल देती है। और इन लाइटों में चमकने वाले रिफ्लेक्ट लगे होते हैं जो इमरजेंसी होने पर पैसेंजर को सचेत करते हैं। तो इसी कारण जब एरोप्लेन टेक ऑफ या टेक डाउन होती है तो पैसेंजर को इमरजेंसी लाइटें अच्छे से दिखे, उसके लिए हवाई जहाज की लाइटों को धीरे धीरे बंद कर दिया जाता है। और जब प्लेन अपनी टॉप हाइट पर पहुंच जाता है तो लाइट को वापस चला दिया जाता है, क्योंकि बोइंग एयरलाइंस के मुताबिक ज्यादा एक्सीडेंट या तो टेक ऑफ के पहले होते हैं या फिर लैंडिंग के कुछ समय पहले। वीडियो पसंद आए तो फॉलो और सब्सक्राइब करो।